हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वंस अगेन। तो गाइस आज मैं निकला था थोड़े से काम के लिए, तो इसलिए रास्ते में से व्लॉग शुरू कर रहा हूँ। बिकॉज क्या हुआ है आज, रोज आते हैं इस उम्मीद पे आज जीतेंगे, कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। मैं हेलमेट देखने जा रहा हूँ आज। तो बाय मैं तभी करूँगा बिकॉज जब मुझे लगेगा कि यार ये ना लूज़ हो गया काफ़ी। बिकॉज यहाँ ग्राफिक्स वगैरह मिलते हैं नहीं मिलते कुछ पता नहीं है। फ़िलहाल देखता हूँ मैं, अगर मुझे ग्राफिक्स मिल जाते हैं शायद एक कोई अच्छा हेलमेट मिल जाए, अच्छा ग्राफिक वाला। बाकी फिर चलेंगे एक राइड पे। अरे अरे बाइक वाले भैया कहाँ घुस रहे हो? आप तो ऐसे खड़े हो गए जैसे पार्किंग में बाइक लेके खड़े हो। साइड लेना पड़ेगा भाई। गाड़ी वाले को इंडिकेटर नहीं दिखा क्या? तो हमें जाना है रॉन्ग साइड। बस कोई स्टंट ना मार दे। ओ बावे, ऐसे कौन गड्डी चलाता है भाई? तू सिंगल रोड को ओवरटेक कर रहा है लाला हमारा। तो क्या करें, टैलेंटेड माइंड है। व्हाट वी कैन डू ब्रदर। दुकान बड़ी छोटी सी हो गई भैया की। खैर देखते हैं अगर कोई सही सा हेलमेट पड़ा हो। हेलमेट तो काफ़ी पड़े हैं। तो गाइस मैंने हेलमेट फ़िलहाल देखा अभी, बट मैं दिखाता हूँ कि मैंने कैसा हेलमेट सेलेक्ट किया है। बट सेलेक्ट नहीं किया इन द सेंस, एक मुझे भैया ने ये दिखाया, बट ये यार साइज़ में थोड़ा बड़ा है। बिकॉज़ इसमें और साइज़ नहीं है। बिकॉज़ ये अंदर से ना गाइस देखोगे ना, ये वॉशेबल भी है और इसके अंदर एकदम कंफर्ट जोन है। बट दिक्कत ये है थोड़ा मुझे हैवी लग रहा है अपने सिर के लिए, तो मैंने अभी फ़िलहाल इसे रिजेक्शन मारा। और ये अप्रोक्स 5000 के अप्रोक्स आपको मिल जाएगा ईज़िली। देन जो मैंने अपने साइज़ का देखा वो ये वाला है। देख सकते हो आप। बट ये नाइट के लिए, तो इसमें मैंने अगर लेना भी है तो इसमें वाइट ग्लास कराऊंगा। एंड स्टड्स का है। देन ग्राफिक्स काफ़ी अच्छे हैं। मेरे हेलमेट पे भी यही लिखा है थंडर, जो स्टड का अभी मैंने पहन रखा है। मैं दिखाता हूँ मैं पहले कौन सा लिखा था। इसमें एक और कलर है, ये वाला। मेरे पास ये वाला हेलमेट है। और ये भैया है, इनका नाम है अभिषेक। ओके, अभिषेक से हम मिल चुके। और मैंने पहले भी जो भी सामान लिया गाइस तो इन्हीं से लिया है। तो कोई भी डील हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हो। नॉर्मली मैं खुद यूज़ करता हूँ एज अ बाइकर। तो अभिषेक भाई, हमारी शॉप पे मतलब किस किस ब्रांड की रिक्वायरमेंट रहती है मोस्टली? मेरे पास स्टड्स की, स्टीलवर्ड की, बेगा की, हाँ हाँ ग्लाइडर्स की, हाँ हाँ इनकी डिमांड रहती है। उसके अलावा मेरे पास स्टड्स, स्टीलवर्ड, ग्लाइडर्स, बेगा, एक्सॉर, LS2 और भी बहुत सारे ब्रांड्स मेरे पास हाँ हाँ। मिलते हैं। इसके अलावा बाकी 200 से लेके मेरे पास 5 to 10,000 तक मेरे पास हेलमेट्स अवेलेबल होते हैं। मतलब जिसको जैसा चाहिए, नॉर्मल बाइक से लेके हाई क्लासिक बाइक तक मेरे पास सब कुछ अवेलेबल मिलता है। रॉयल एनफील्ड के हेलमेट्स भी मेरे पास प्रोवाइड होने वाले हैं। ठीक है। जैसा मेरी शॉप मैं बता दूँ आपको, अम्बाला के अंदर फर्स्ट शोरूम है जो कि सिर्फ मेगा ओपन। तो गाइस अम्बाला के अंदर जो फर्स्ट शोरूम है वो भैया का ही है। भैया ने बता दिया है, मेरे ख्याल से मैं पहले भी शेयर कर चुका आप सबके साथ। तो ये फर्स्ट शोरूम है जो भैया ने बताया अम्बाला सिटी में। इवन कि मेरे को भी यही शॉप रेकमेंड लगी थी जब मैंने यहाँ से हेलमेट लिया और बाकी सामान लिए। तो एक तो सूटेबल प्राइस मिलेगा गाइस अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल से या फिर मेरे सब्सक्राइबर हो, ठीक है, तो आपको डिस्काउंट भी इजीली मिल जाएगा। ठीक है, अगर आप मेरे थ्रू आते हो या फिर भैया के पास डायरेक्ट आते हो तब भी मिल जाएगा। बिकॉज़ भैया बहुत सूटेबल प्राइस देते हैं जो आपको दिल्ली मुंबई में मिलते हैं इजीली। ग्राफिक्स वाले हेलमेट ये देखो, तो ये आपको इजीली प्रोवाइड हो जाएंगे। ये वाला हेलमेट मुझे अभी बहुत पड़े। ये एग्जॉर्ट है गाइस। 5000 है। इसके अंदर मैं दिखा दूँ आपको, एंटी फॉग मिरर लगा हुआ है। एंटी फॉग मिरर भी है गाइस, देखो इसमें सिर्फ इसके 5000 में। डबल गॉगल्स हैं अंदर का। ओके। ये आपकी कुशनिंग की क्वालिटी है। ये सारी जितनी क्वालिटी है इसको आप निकाल के A to Z वॉश कर सकते हो। ये सारा A to Z वॉश हो सकता है गाइस। और सबसे बड़ी चीज़, इसके अंदर डबल गॉगल मिल रहा है आपको सिर्फ 5000 के अंदर। इजीली आप मार्केट में इसको बाय करने जाओ, एक ऐसा बड़ा हेलमेट अगर ऑनलाइन भी बाय करते हो तो आपको 7 to 8000 में आपको इसका मेन प्राइस ऑनलाइन देखने को मिलता है ना? एम आई राइट? तो भैया आपको इजीली कोई भी अच्छा हेलमेट दे देंगे गाइस। तो आप आ सकते हो यहाँ कभी भी किसी भी टाइम। तो भैया क्लोजिंग वगैरह कब होती है अपना शॉप का? क्लोजिंग मेरी सुबह ओपनिंग होती है मेरी 10 AM और क्लोजिंग टाइम 8 AM। 8 AM। तो गाइस सुबह
10 AM से 8 PM तक भैया की शॉप का टाइम है, तो कभी भी आ सकते हो आप इस टाइम के बीच में। और अपना शॉप छुट्टी कब रहती है भैया? बंद शॉप कभी नहीं है, तो पूरे वीक में आपको कभी भी शॉप खुली मिल जाएगी, तो आप कभी भी आ सकते हो। तो थैंक यू भैया, थैंक यू सो मच फॉर योर स्मॉल इंट्रो, और मुझे काफ़ी अच्छा लगा आपसे मिलके। तो ओके गाइस, अभी हम मिलते हैं एक छोटी सी राइड पे जो हमारी लोकल होने वाली है। तो ओके बाय बाय, तो मिलते हैं आपको दोबारा इसी व्लॉग में। तो अभी हम शॉप से बाहर आ चुके हैं, तो बस अभी चलते हैं, बिकॉज गाइस थोड़ा टाइम कम था, बट भैया ने जितना इंट्रो दिया मे बी वो इनफ था। और इसके बाद हमें जाना है थोड़ा और काम से, बट आई होप सो आपको अगर कोई भी सामान चाहिए ना, तो गाइस यहाँ से आप इजी टू बाय कर सकते हो, बिकॉज़ हर चीज़ की रिक्वायरमेंट रहती है गाइस लोकल में। और मुझे पता है कि अम्बाला में ऐसे बाइकर्स हैं जिन्हें एसेसरीज़ चाहिए, है ना, नॉर्मल। एक तो होता है ना सेफ्टी गार्ड्स का सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस रहता है गाइस बाइकर्स को। तो अगर ऐसा भी कुछ है तो आप फर्स्ट आपकी जो रिक्वायरमेंट है सेफ्टी गेयर्स को लेके, तो आप इजीली पूरी कर सकते हो। ए राजू, ए जरा देखियो तो कैसे ड्राइव करता रे बाबा। ए बीड़ू, सेल्फ एक्सप्रेस आ गया रे। इधर से बाइक निकालना बड़ा रिस्क है रे, क्योंकि इधर चार तरफ से सड़क आ रही है। और जैसे भैया ने बोला ना कि वो फर्स्ट शॉप है अम्बाला में, गाइस मैं फर्स्ट यूट्यूबर हूँ जो राइडर हूँ अम्बाला से। बट वो थोड़ा सा ये है कि फैमिली कंडीशंस की वजह मैं सामान नहीं खरीद पा रहा, पूरा फाइनेंशियल सिस्टम थोड़ा सा ख़राब है। बट होप सो जैसे जैसे सपोर्ट रहेगा सारी चीज़ें बाइक कर लूँगा मैं। सीरियसली बडी, इधर इतना जाम होती, हम अपनी बाइक किधर से निकाल पाती। ओहो चचा, तुम तो फंस जाती। गाड़ी गाड़ी गाड़ी, अच्छा ले गाड़ी चला रही है दीदी। तो भाई अपनी गाड़ी तो निकल गई है इजली निकल गई है अपनी गाड़ी इजली। ये आ गए हम अपने पुराने रास्ते पे, जहाँ पे गाड़ी वाले ने स्टंट मारा, और जब किसी गाड़ी पीछे से ऑलरेडी लगी हुई है, और अब ये सबके आगे अड़ा रहा है गाड़ी। उड़ी बाबा, इतना बड़ा गाड़ी ले लिया रे तू, अभी इसको निकालेगा कैसे? अरे कोई इसको वाइपर ला के दो, वाइपर के साथ डाइपर ला के दो। उड़ी बाबा, हम बाहर का कुछ खा नहीं सकता बिकॉज अपन को चिकन पॉक्स होती। भीड़ू, अपन अब इधर से निकल रहा। ओहो, ऑटो खराब होती। बच्चों का ऑटो ख़राब हो गया यार। खैर भैया टायर चेंज कर रहे हैं। रिलैक्स मजनू भाई, रिलैक्स रिलैक्स मजनू भाई, रिलैक्स। ओ माँ गुला, ये अंकल देख रहे है क्या हो रहा है। रुकेगा नहीं रे बाबा। पुष्पा है, पुष्पा समझ, पुष्पा नाम सुन के फ्लावर समझे क्या? फायर है मैं, झुकेगा नहीं साला। अरे भैया, ये राइडर एचआर को कैसे रोकता है रे, इसको समझाने का।
अपन का नाम राइडर HR01 ऐसे नहीं पड़ा, अपन कुछ सोच के रखा रे बाबा। या तो तू निकाल या तू निकाल बाबा, दोनों में से एक फाइनल डिसीजन लेने का और गाड़ी निकालने का, अदरवाइज ऐसे एक दूसरे को नहीं देखने का, वरना प्यार हो जाएगा तुम दोनों को। तो अभी हम घर आ जाती, पैसा पैसा खर्च के थोड़ा सा, तो नाउ वी आर हियर होती। मम्मी हमको बोलती तुम किधर जाती, हम उनको बोलती हम बाहर घूमने जाती। फ़िलहाल हम एक दोस्त से मिल के आया था अभी, तो दोस्त से मिला था तब मैंने कैमरा ऑन नहीं किया बिकॉज़ मेरा माउंट हिल गया था हेलमेट पे से, तो इसीलिए मैंने वहाँ पे यार कैमरा शुरू नहीं किया। तो फ्रेंड से काफ़ी देर बात हुई मेरी, तो फाइनली हम पहुँच गए हैं। अरे बाबा गेट खोल दो रे, अपन आ गया है। कोई है भीड़ू, घर में कोई है क्या? अरे कुंडा खोल दो रे, हम बाहर खड़े रहेंगे वरना। तो आज मेरी बाइक लगेगी मिट्टी वाले प्लाट में। चलो भाई, आज का व्लॉग यहीं तक है। तो गाइस आपको दिखा दिया शॉप वगैरह कितना अच्छा था। तो कुछ भी अगर आपको ऐसी इंक्वायरी लेनी हो तो बता देना। ओके, टाटा बाय बाय। और हाँ, लाइक सब्सक्राइब और कमेंट और शेयर करना मत भूलना, ठीक है। इसके बाद और अच्छे अच्छे कंटेंट आने वाले हैं। सो बाय बाय।